निमोनिया बच्चों में सबसे आम श्वसन संबंधी बीमारियों में से एक है, जिसे समय पर पहचान और इलाज करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। निमोनिया के संभावित लक्षणों में सबसे प्रमुख है तेज बुखार, खांसी और सांस लेने में कठिनाई। बच्चे थके हुए और सुस्त नजर आ सकते हैं। उनकी त्वचा पर पीलापन दिख सकता है और होठ या नाखून नीले हो सकते हैं। खाना खाने की इच्छा कम होना या पूरी तरह से खत्म हो जाना भी प्रमुख संकेत हो सकता है। अगर बच्चा सांस लेते समय उसकी पसलियां अंदर जाती दिखें, तो यह गंभीर निमोनिया का संकेत हो सकता है। समय पर डॉक्टर से परामर्श करें ताकि सही इलाज प्रारंभ किया जा सके। हमेशा बच्चों के टीकाकरण को आधा ना रखें ताकि निमोनिया के खिलाफ सुरक्षा बनी रहे। और ऐसी जानकारी के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो करें।